तो देखिए। और गाइस तो हम आ गए IKEA और ये हम सबसे हमारा फर्स्ट टाइम है हम IKEA आए एंड इट्स गोइंग बी रियली फन। वी गोना बाय अ मैट्रेस, हम मैट्रेस लेने आए, हम देखेंगे और अभी अंदर चलते हैं हम। और गाइस मेरा गला भी ख़राब हो रहा है क्योंकि मेरे नोज़ आ रही है। गाइस हम आपके IKEA के अंदर आ गए और तो गाइस हम आ गए हैं IKEA और पहले भी आ गए। और जब हम कतर में आते थे IKEA उसमें कुछ खेलने की चीज़ें होती थी। तो देखते हैं अब अगर इधर है। चले गाइस मैं नींद से उठ गया और मैंने नींद से उठ के मैंने कॉफ़ी बनाऊँगा। ठीक है छोड़ दे, आजा बस सब छोड़ दे। गाइस देखिए मैं इधर है इसलिए ये मैं पति देख गाइस इधर और हम बहुत छोटा घर है। ये गाइस इसमें सारे और कुछ टीवी है और इधर ये टाटी है कुछ है नहीं कितना अभी पैसे और गाइस यार हमारे पैसे देंगे मैं डर गई कि मैं भी डर गई हूं इधर ही रहा चल रही और बोलने की जरूरत ही नहीं है, वो अपनी वीडियो बनाएगी। और गाइस सब पॉइंट ब्रेड हाउस में चलता है ये बड़ा सुंदर। तो गाइस अभी मैं आया हुआ हूँ हार्डवेयर की जगह पे और बहुत सारी चीज़ें इनके पास। और भी मैं ट्रॉली लूँगा, आप दिखाऊँगा क्या क्या चीज़ें इनके पास। तो बेसिकली बहुत सारी इक्विपमेंट है काम की और उस सब ले, तो मैं आपको दिखाऊँगा। तो मैं बैठा हुआ अभी और ये एक उसके अंदर बैठा हुआ है। अभी मैंने वॉशरूम भी किया था, सब कुछ किया था अभी और थोड़ी देर में हम जाने वाले IKEA उसके और बहुत सामान रखा हुआ है इन्होंने। और ऐसे की मेरी शॉप कैसे रही है अच्छी लगी ना ऑब्वियसली। तो ये देखिए ये सारा सामान रखा हुआ है और बहुत सारा सामान रखा हुआ है इन्होंने। और तो अभी मैं चलता हूँ, सो कम विद मी। तो गाइस इधर कोई हलाल चीज़ नहीं थी तो उस टाइम बाहर जाके आएंगे। A few hours later. तो गाइस फिर उसके बाद हम पहुंच गए थे रोजवे प्लाजा।
तो हमने सोचा था कि हम अपने कज़न्स के साथ चल रहे, तो हम अपने कज़न्स के साथ भी गए थे रिजवे प्लाजा। और ऐसा कैसे हो सकता है कि अगर हम रिजवे प्लाजा गए और हमने नवाब्स पे नहीं खाया, तो हमने नवाब्स पे खाया। नवाब्स, वी वेंट टू नवाब्स एंड इट इज़ द बेस्ट पिज़्ज़ा स्पॉट फॉर अस। और हमने बाई किया था एक चिकन टिक्का पिज़्ज़ा एंड वन मलाई बोटी चिकन पिज़्ज़ा विच आई लव, आई रियली लाइक इट। और हमने फिर थोड़ा सा खाया एंड इट वाज रियली गुड। I love the chicken tikka pizza, it was really spicy. And then we thought कि हमने मेन कोर्स खा लिया है, अब कुछ चाय पीने चलते हैं। So we went to थ्री ड्रिंक्स। और आप बोलेंगे चाशा क्यों नहीं गए, लास्ट टाइम हम चाशा गए थे। वेल चाशा की चाय इतनी अच्छी नहीं थी, so that's why for the first time we went to थ्री ड्रिंक्स। तो गाइस हम आ गए थ्री ड्रिंक्स, और थ्री ड्रिंक्स बहुत ही डिफरेंट है। आप देख के अंदर देख के देखिए। तो गाइस मुझे अंदर थ्री ड्रिंक्स के बहुत मज़ा आया था। उन्होंने पता नहीं कैसे आर्ट वर्क जैसा किया हुआ था, और उन्होंने पता नहीं किस स्केच जैसी, आई कैन एक्सप्लेन इट, बट उन्होंने ब्लैक शार्पी से प्रॉब्ली ये किया हुआ था, और मुझे बहुत अच्छा लग रहा था देखने में। और इसकी फील ही डिफरेंट आ रही थी, और थोड़ा आपके आइज़ को भी हर्ट हो रहा था देखने में। बट सो आई फाउंड अ पियानो देयर एंड आई स्टार्टेड प्लेइंग द पियानो। सो 3, 2, 1 फिर उसके बाद गाइस हमारी चाय आ गई थी, और हमारी चाय बहुत अच्छी लग रही थी। और मैंने चाय नहीं पीनी थी, मैंने थोड़ी देर के लिए सोचा था कि मैं चाय पीऊँ या फिर मैं शेक। सो मैंने डिसाइड किया कि मैं शेक पीऊँगा, लाइक ड्रिंक पीऊँगा। सो बेसिकली हम बास्किन रॉबिन्स आ गए थे। आफ्टर ड्रिंकिंग द चाय हम सारे किड्स, मेरी कज़न, मी एंड माई सिस्टर, वी थॉट टू ड्रिंक द शेक्स। तो मैंने एक एक कुकिंग एंड क्रीम एंड पेरलाइन एंड क्रीम का 2 स्कूप्स का एक मैंने शेक बनाया था, जो मुझे बहुत पसंद आया था। इट वॉज रियली गुड। और मेरी कज़न ने ऐसी कुछ मेरी सिस्टर ने तो एक आइसक्रीम ली थी, आइसक्रीम कोन, और मेरी कज़न ने भी आइसक्रीम कोन ली थी। और गाइस मेरी सिस्टर ने एक कोन ली थी, उसका नाम था कॉटन कैंडी। वो मुझे इतनी पसंद नहीं है, बट जो मेरे शेक था मुझे बहुत पसंद आया था। उसमें 2 स्कूप्स ऑफ पेरलाइन क्रीम एंड 1 स्कूप ऑफ ऑब्वियसली कुकिंग क्रीम। और ये गाइस फाइनल शेक था, मुझे बहुत पसंद आया था। और उसके ऊपर थोड़ी मैंने उनको क्या था हॉट सिरप भी डाले, तो मुझे बहुत ही पसंद आया था ये। और गाइस जैसे आप देख सकते मैं उसको पी के मुझे इतना मज़ा आया था, और मैंने पीनट्स भी डाले थे, तो इट वाज रियली रियली गुड। So guys, this is the end of the video, and please like, subscribe, share this video. I loved making this, and this is not like sponsored by Baskin Robbins or Three Drinks, but I loved it. I loved the chai and I love the drinks. So this was it for today's vlog. Please subscribe, please like, subscribe, share this video, and now bye.